खांसी का इलाज। खांसी जब भी मौसम चेंज होता है तो बच्चों को बड़ों को खांसी हो जाती है। खांसी की दो इकसाम है। एक तो खुश्क खांसी होती है जिसके अंदर बलगम नहीं आती और आपको जो है वो तकलीफ होती है आपके गले के अंदर, और एक होती है बलगम वाली खांसी या जिसको हम प्रोडक्टिव कफ भी कहते हैं, वो होती है। तो अगर आप को बुखार नहीं हो रहा और अभी आपको खांसी को चंद दिन ही हुए हैं तो आप उसका इलाज घर में कर सकते हैं। फजूल की जो है ओवर द काउंटर मेडिकेशन जो है उसे अवॉइड करें। और अगर आपको सिम्टम्स रिलीव नहीं हो रहे और आपकी खांसी जो है वो बड़ी लंबी हो गई है तो ऐसी सूरत में फौरन अपने जो करीबी डॉक्टर हैं या आपका जो फैमिली फिजिशियन है, मुआलिज है, उससे रब्ता करें, क्योंकि खांसी की कुछ ऐसी वजूहात भी होती हैं जो क्रोनिक डिजीजेज आपके होते हैं उनके अंदर इन्वॉल्व होती है। तो अगर आपको मौसमी खांसी हुई है, मौसम चेंज हुआ है आपने और आपको खांसी हो गई है, तो सबसे पहले तो आप कोशिश ये करें कि आप परहेज से अपनी खांसी का जो है वो इलाज करें। अब परहेज किस चीज का है? परहेज आपने करना है जी ठंडी चीजों का। ठंडी चीज से मुराद ये है कि ठंडी जिसका दर्जा हरारत कम है उन चीजों का आप परहेज करें। बर्फ का इस्तेमाल ना करें, ठंडा पानी ना पिए, बोतल, लस्सी, दही, ये इन चीजों का परहेज करें। दूसरा ये है कि खटियास वाली चीजों का जो है आपने परहेज करना है। जिन चीजों के अंदर खटियास होती है उन चीजों से आप बहुत ज्यादा परहेज करें। खटिया और वो किसी किस्म का भी अगर फल है, सिट्रस फ्रूट है जिसके अंदर खटियास है, तो वो भी आपकी कफ को ज्यादा करेगा। अब इसके अंदर एक कंट्रोवर्सी है कि जो आपका सिट्रस फ्रूट है उसके अंदर विटामिन सी होता है और विटामिन सी जो है वो हेल्प करता है उसके लिए। लेकिन विटामिन सी आप किसी और फॉर्म में भी ले सकते हैं अगर आप समझ रहे हैं कि आपको सप्लीमेंट की जरूरत है, या डॉक्टर से मशवरा कर लें। लेकिन सिट्रस फ्रूट, खट्टे जो फल हैं और खट्टी कोई भी चीज है उसका आप परहेज करें। तीसरी चीज इसके अंदर ये है कि आप तली हुई चीजों का परहेज करें। जो ये समोसे, पकोड़े, ये रमजान आता है तो इसके अंदर आप जब अफ्तार कर रहे होते हैं तो उसके अंदर समोसे पकोड़े हमारे जो है दस्तरखान की जीनत बने होते हैं, उनसे परहेज करें। तली हुई चीजों का जितना परहेज करेंगे उतना अच्छा होगा। सादा खुश्क रोटी जो है उसका इस्तेमाल करें, तो वो भी, और पराठों का परहेज करें। उन चीजों से जो है बेहतरी आएगी। अगर फिर भी आपकी खांसी ठीक नहीं हो रही और आप सिम्टोमेटिक रिलीफ चाहते हैं, वक्ती तौर पे आप आराम चाहते हैं, तो उसके अंदर एक ओवर द काउंटर जो आपको ये बहुत सी मशहूरियां आती हैं कि ये आप फलाना जो है वो सिरप इस्तेमाल कर लें, फलाना सिरप इस्तेमाल कर लें, और बगैर किसी डॉक्टर के जो नॉन मेडिकेटेड सिरप्स होते हैं वो आप इस्तेमाल कर रहे होते हैं, उसका आपको इतना फायदा नहीं होता। उसका जो है आप अगर खाली गर्म पानी पी रहे हैं तो उसका भी उतना ही फायदा है जितना ये आप नॉन मेडिकेटेड सिरप्स पी रहे हैं। तो आप इसके अंदर एक हर्बल मेडिसिन है, एक हर्बल मेडिसिन कह रहा हूँ, एक नुस्खा है जो डॉक्टर्स बड़ा प्रिस्क्राइब करते हैं और घर में आप इजीली जो है इसको कर सकते हैं। वो क्या है कि आप एक कप जो है गर्म पानी लें, उसके अंदर एक चम्मच जो है वो शहद डाल लें और उसको अच्छी तरह जो है वो आप मिक्स कर लें। अब इसके अंदर ये ख्याल रखना है कि आपने वो गरम गरम पानी नहीं पीना। अगर आप वो गरम गरम पानी पियेंगे तो वो आपको खांसी को ज्यादा मजीद खराब करेगा। उसको आपने क्या करना है, उसको आपने नीम गर्म करके और वक्ती तौर पे जब आपको कोई मसा हो तो आप वो थोड़ा थोड़ा हस्बे जरूरत पी सकते हैं पूरा दिन ही। ठीक है। तीसरी चीज इसके अंदर ये है कि जो रिसर्च भी आई है और इसके अंदर बड़ा पेपर्स भी पब्लिश हुए हैं, वो ये है जिंजर का इस्तेमाल, अदरक का इस्तेमाल। एक छोटा सा आप अदरक लेंगे, उसको काटें और काट के आप जो है उसी पानी के अंदर रख दें 10-15 मिनट के लिए। जब वो उसका अपना असर उसके अंदर ट्रांसफर कर दे तो वो उसको आप उसमें से निकाल लें और उसको इस शहद वाले पानी के साथ आप इस्तेमाल कर सकते हैं हस्बे ज़रूरत। अगर आपके पास जिंजर टी बैग्स हैं, आपने किसी स्टोर से लिए हैं, तो वो भी आप इसके अंदर इस्तेमाल कर सकते हैं। तीसरी चीज, अगर आपको केरे की वजह से, केरे का पोस्ट नेजल ड्रिप है, यानी कि आपका रेशा जो है वो जम रहा है और वो पीछे गले में गिर रहा है और उसकी वजह से आपको खांसी हो रही है, तो ऐसी सूरत में आप क्या कर सकते हैं? ऐसी सूरत के अंदर बाजार के अंदर नॉर्थलैंड ड्रॉप्स भी मिलती हैं, उससे आप नाक के अंदर डाल के तो उसको अच्छी तरह वॉश कर सकते हैं। या फिर आप घर में भी जो है वो इसको बना सकते हैं। ये नॉन आयोडाइज, आपने एक चम्मच जो है वो नमक लेना है, उसको एक कप पानी के अंदर मिला लेना है और मिला के उससे आप अपना नाक साफ करेंगे तो जो ये आपको केरा गिर रहा है इस बीमारी से भी आपको हल मिल जाएगा। और अगर आपको बलगम वाली खांसी है और उसको ज्यादा टाइम हो गया और वो सेटल नहीं हो रही, तो उसके अंदर आपने लाजमी अपने डॉक्टर के पास जाना है, क्योंकि 4 हफ्ते से ज्यादा अगर आपको ये बलगम वाली खांसी होगी और साथ थोड़ा थोड़ा बुखार भी रह रहा है और आपको रात को ठंडे पसीने भी आ रहे हैं, तो ये टीबी की अलामात भी हो सकती हैं। तो अगर आपको इस तरह का कोई इशू है तो उसके अंदर फौरन अपने जो आपका मुआलिज है उसके पास जाएं और उससे अपना प्रॉपर
इलाज करवाएं। और एक और चीज़ इसके अंदर बड़ी ज़रूरी है, बिफोर स्टार्टिंग अगर आपको बुखार हो रहा है और उसके अंदर आपको लग रहा है कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया और आपको डॉक्टर के पास फिर आप जाएंगे, तो वो फिर ज़ाहिरी बात है कि आपको एंटीबायोटिक स्टार्ट करवाएगा देख के कि आपको गले का है या नीचे आपको फेफड़ों का इन्फेक्शन हुआ है जिसकी वजह से खांसी हो रही है, तो वो स्टार्ट करवाएगा। लेकिन अगर आपको सिंपल जो है वो मसला हो रहा है, चेस्ट कंजेशन हो रही है और वो, तो उसके अंदर स्टीम का बड़ा अच्छा रोल है, भाप का बड़ा अच्छा रोल है। 1 लीटर पानी लेके नमक डाल के अच्छी तरह उसको जो है वो उबाल लें। उबाल के सर के ऊपर जो है वो तौलिया रखें और नीचे चम्मच से उसे लाएंगे तो वो भाप निकलेगी, तो वो बड़ी अच्छी है फेफड़ों को खोलने के लिए। तो इसको भी जो घरेलू एक नुस्खा है उसके अंदर अपने ऐड कर लेंगे ये भी। और इस चीज़ के अंदर ध्यान रखना कि ये ना हो कि जब छोटे बच्चों को इस तरह स्टीम दे रहे होते हैं या कुछ होता है तो वो इरिटेट होते हैं, तो उनको पकड़ के तो वो जबरदस्ती करवा रहे होते हैं। इस चीज़ के अंदर ये ख्याल रखना कि स्टीम देने के चक्कर में आप बर्न ना कर लें, आप जला ना दें, ना अपना मुंह ना जिसको आप स्टीम अपने बच्चे को देना चाह रहे हो। और एक चीज आपने और जो शुरू में मैंने आपको बताया है वो नुस्खा, हनी का वाटर के अंदर शहद पानी के अंदर डाल के और जिंजर डाल के, वो 1 साल से छोटे बच्चे को आपने इस्तेमाल नहीं करवाना। उसके लिए आपको जो आपका पीडियाट्रिशियन या जो बच्चों का माहिर डॉक्टर है उससे आपने रब्ता करना है, ताकि वो बच्चे को देख के उसकी खांसी के मुताबिक उसकी अद्वियात शुरू करवा सके। और नेबुलाइजेशन का रोल भी इसके अंदर बड़ा अच्छा है। नेबुलाइजेशन भी की जा सकती है, ओवर द काउंटर हमें मिल रहे होते हैं कुछ लंग एक्सपेंडर्स जो कर रहे होते हैं फेफड़ों को फुलाने के लिए, और जो अंदर बलगम या रेशा जमा होता है उसको निकालने के लिए बड़ी हेल्प करते हैं, जिसके अंदर एटम और क्लैनिल सेरेफरिस हैं। किसी भी आप डॉक्टर के पास जाएं तो सबसे पहले अगर वो आपकी ये सस्पेक्ट कर रहा है कि लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन है जिसकी वजह से ये मसला हो रहा है, तो उसके अंदर वो आपको एटम एंड क्लैनिंग करते हैं। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। और जैसे ही मौसम चेंज होता है और ठंडी हम चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं या गर्मियों से सर्दियों की तरफ जाते हैं और फिर भी हम ठंडी चीज़ों का इस्तेमाल कर रहे होते हैं तो खांसी होती है, तो ये उसमें आपकी मदद करेगी। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे और आप मज़ीद ऐसी वीडियोस देखना चाहते हैं तो काइंडली मेरा चैनल सब्सक्राइब करें। और अगर कोई और क्वेश्चन आपको इससे रिलेटेड अगर आप पूछना चाहते हैं तो वो कमेंट्स में लाजमी दें। थैंक यू।